अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अनदर वीडियो। आज भाई जी अभी काम ख़त्म किया है, हाफ डे था मेरा, ठीक है। काम ख़त्म करके तो मैं जा रहा हूँ घर जाते हुए मुझे रास्ते से हमने जाना है किसी के घर में, वहाँ पे है जी हमारी दावत, और मुझे रास्ते से कुछ चीज़ें पिक करनी है, ठीक है। और आज मैंने कहा चलो काफ़ी दिन हो गए व्लॉग नहीं बना, आप लोगों के साथ थोड़ी गपशप लगती है। और आज एक दो चीज़ें भी हैं। आज है जी गोरों की शबरात गोरों की शबरात से मतलब आज है बम्फर नाइट। इस त्यौहार से तो हमारा कुछ लेना देना नहीं है, लेकिन ये है कि इससे बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं, क्योंकि वैसे तो हम यहाँ पे कोई फायरवर्क्स वगैरह कर नहीं सकते, कोई आग वगैरह लगा नहीं सकते। तो आज के दिन जो होता है वो अलाउ होता है, तो बाद में कुछ 2-4 काम है वो भी करते हैं। तो फिर मिलते हैं दुकान पे। ये बोल्टन कॉलेज है जो मैंने भी आपको दिखाया है, और ये देखें यहाँ पे हर किस्म के देते हैं हर किस्म के लोगों को ना। वो देखें ये बार्बर मेरे ख्याल से यहाँ पे बाल काटने सिखा रहे हैं। और ये है जी गाड़ियों के स्किल दे रहे हैं, ऑटो इंजीनियर बना रहे हैं लोगों को। आई मीन पढ़ाई के साथ साथ स्किल। ये गाड़ियाँ देखे खड़ी हैं, सुपर कार्स हैं। आजकल यार सूरज बड़ी जल्दी डूब रहा है। अभी 4 बज के 3 मिनट हो गए, ठीक है। और ऐसे लग रहा है बाहर देखें कि रात हो गई है। तकरीबन 4:30 बजे मगरिब की नमाज हो रही है। बड़ी जल्दी अंधेरा हो रहा है यार। और ये वेदर पता नहीं क्यों बड़ा डिप्रेसिंग सा वेदर होता है। बड़ी देर से सूरज निकलता है और बड़ी जल्दी जो है ना छोटे छोटे से दिन होते हैं, जो 4:30 बजे तकरीबन सूरज डूब रहा है और फौरन अंधेरा हो जाता है। एक और चीज़ आपको दिखाता हूँ, ये देखें स्टेक ऑन द प्लेन। ये जहाज़ के अंदर भाई छोटा सा रेस्टोरेंट बनाया हुआ है, स्टेक हाउस। जहाज़ की बॉडी लगी है इस रेस्टोरेंट को। और हमें ये नफीस से कुछ चीज़ें लेनी है, बिस्किट्स। ये है जी नफीस। अच्छा भाई, एक तो ये थोड़े मिक्स करके आप दे दें मुझे, 1 किलो दे दें, एक बॉक्स बना दें 1 किलो का। और ये वाले जो बिस्किट है ना, ये 10 पीस प्लीज़ कर दें इसके। नहीं, ये लैदा से डाल दें, 10 लैदा कर दें जी। किलो के अलावा जी वो किलो 1 कर देना, तो 10 वो बिस्किट डाल दें। गाड़ी गलत लगाई हुई है मैंने, इसलिए बार बार बाहर आके देख रहा हूँ। डबल येलो पे लगाई है, टिकट ना आ जाए। कार्ड प्लीज़ जी 1570 जी। अल्लाह हाफिज़। बच गई, टिकट नहीं लगी। जी सर, बिस्किट ले लिए हैं। अब चलते हैं घर, कि मुझे कहीं पहुंचना है बड़ी जल्दी। मेरा बेटा मेरा वेट कर रहा होगा। ये है जी आमिर खान का, चलो गुजर गया, मैं थोड़ा आगे से दिखाता हूँ आपको स्लो करके। आमिर खान का जो उसने मैरिज हॉल बनाया था ना इधर, अभी तक तो एक ही शादी हो सकी है यहाँ पे। ये देखें क्राउन बना हुआ है, बड़ा ज़बरदस्त। बड़े पैसे लगाए बेचारे ने, लेकिन उसका काम नहीं बना मेरे ख्याल से, इसको प्रॉपर रन नहीं कर सका। आमिर खान फिल्मों वाला नहीं आमिर खान बॉक्सर, जो बोल्टन में रहता है। यहीं पे बोल्टन में रहता है, जहाँ पे मेरा रेस्टोरेंट है। तो इधर बोल्टन में इसकी अब तो नहीं रहता, अब तो मेरे ख्याल से दुबई मूव हो चुका है, परमानेंटली यहाँ से चला गया है। रिसेंटली मेरे ख्याल से 2-1 साल दुबई मूव हो गया है। और लेकिन उसका जो पुराना बचपन वो इसका इसी शहर में गुजरा है, जहाँ पे मैं, बल्कि यहाँ से बिल्कुल पास में उसका घर है, ज़्यादा दूर नहीं है। उसके पेरेंट्स अभी भी यही रहते हैं, जो खुद वो मूव हो चुका है दुबई में। अल्हम्दुलिल्लाह घर पहुँच गए हैं भाई। आए हाय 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 हाय, घर पहुँच के जो फीलिंग है ना, क्या बताऊँ। ये शादीशुदा हजरात समझ सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्सअलुका खैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल्लाहि रब्बना तवक्कल। अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी भाई, घर आते ही फिर निकलना पड़ रहा है। उसकी वजह ये, आज है मंडे, और मंडे को होता है मेरे बेटे का फुटबॉल। तो जूता किधर गया?
अभी उसको फुटबॉल के लिए छोड़ने जा रहा हूँ। हाँ जी, यू रेडी? एक्साइटेड फॉर फुटबॉल? लेट्स गो। अल्लाह अकबर। हाँ जी। Bubblegum, please. What? Bubblegum. Bubblegum? Yes. Okay, 1 second. So what is today? Monday. Monday, I know Monday. What we gonna do today? I'll go football. Okay, and Go warm my stomach cook. no, there is something else we're gonna do as well. Fireworks, that's right. Fireworks, yeah. We are going to do fireworks today. Are you excited? Yeah. All right. Allah Akbar. ये है जी स्पोर्ट्स विलेज। यहाँ पे ये जिम है, स्विमिंग है इसके अंदर, और इधर साथ में फुटबॉल की पिचेस हैं। यार हर चीज़ को बड़े अच्छे तरीके से अकोमोडेट करते हैं। ये देखें, ये बच्चों के लिए पिचेस बनी हैं छोटी छोटी। यहाँ पे ये फुटबॉल का ग्राउंड है बेसिकली। Bridge football. हाउ ब्रिज फुटबॉल, ये वो मेरे बेटे के दोस्त हैं, आई थिंक खेल रहे हैं, उनके साथ इसने जाके खेलना है। Oh, match. भाई जी बच्चे तो खेल रहे हैं, लेकिन मेरा बेटा जो उसके फ्रेंड्स हैं वो लेट हैं, उन्होंने पहुंचना 6 बजे मेरे ख्याल से। तो मैंने जो कुछ और डिसाइड किया, कुछ और क्या डिसाइड किया वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ, क्योंकि हमारे पास टाइम बहुत कम है। हाँ जी, हम दोनों ने दौड़ लगाई है, गाड़ी तक सांस चढ़ गया फुल। अच्छा, तो वी हैव डिसाइडेड टू प्ले बैडमिंटन नाउ। अभी यहाँ पे पास में हमारे है ली स्पोर्ट्स विलेज, वो भी इसी तरह का हाउ ब्रिज का, लेकिन इनके पास जो है ना बैडमिंटन का कोर्ट नहीं है यहाँ पे, तो वहाँ पे बैडमिंटन का कोर्ट है, वो खेलते हैं, बैडमिंटन खेलते हैं आज। उधर गए हैं तो उधर मेरे बेटे के दोस्त नहीं आए, इधर आए हैं तो यहाँ पे उनके पास कोर्ट अवेलेबल नहीं था, क्योंकि कोर्ट जो है वो 1-2 दिन पहले बुक करवाना पड़ता है। तो हमें इधर उधर जाते हुए तकरीबन आधा पौना घंटा लग गया है, तो सारा टाइम जो इधर ही वेस्ट हो गया है। तो आज हमने डिसाइड किया कि भाई फुटबॉल भी रहने देते हैं और बैडमिंटन भी रहने देते हैं। तो घर चलते हैं, कपड़े शपड़े बदलते हैं, खाना ही खाते हैं। फुटबॉल और या बैडमिंटन नेक्स्ट वीक ठीक, आज इसको हम जो मिस करवाते हैं। तो चलते हैं घर, घर जाके रेडी होते हैं और चलते हैं दावत पर, खाना उड़ाते हैं। अच्छा, माँ जी मेरी हमेशा मुझे एक दुआ देती होती थी कि पुत अल्लाह तैनू इन्ना दवे कि ना तू रख रख भुले। ये दुआ अक्सर मेरी अम्मी देती थी, और अक्सर जब ये होता है ना मेरे साथ, ये मैं कपड़े चेंज कर रहा था, ये मैंने अपनी पैंट निकाली पुरानी, ठीक है, 1 सेकंड में आपको दिखाता हूँ, बल्कि इसको नीचे फेंक के तो दिखाते हैं आपको। ये देखें, 40 पाउंड निकले सर इसमें से, कड़कते नोट। पता नहीं मैं कैसे भूला हूँ, कब भूला हूँ कसम से। ये देखें, ये अभी निकले मेरी पैंट से। तो माँ जी को ये नहीं पता कि इसको याददाश्त की प्रॉब्लम कहते हैं ये दुआ नहीं है लेकिन यह अल्हम्दुलिल्लाह यार 40 पाउंड पड़े हैं, मुझे पता ही नहीं है। ये पैंट मैंने मेरे ख्याल से कोई जब जैन आया था ना उस वक्त पहनी थी, ज़ैनुल आबिदीन जब आया था उस वक्त ये पैंट मैंने पहनी थी, तो उस वक्त से उतार के रखी हुई है। तो आज ये पहनने लगा हूँ, तो उसमें से ये मैंने पहले ट्राउज़र पहना था, ट्राउज़र मैंने कहा यार इस अच्छा नहीं लग रहा है, इसके साथ मैंने पैंट पहनता हूँ, तो पैंट के लिए निकाला तो उसके अंदर से 40 पाउंड निकला है। व्हाट इज़ जी, हम रेडी होके जी बड़े फ़नी से रेडी होके हम ये जा रहे हैं, बिल्कुल साथ ही घर है, रेडी हैं और दावत है, खाना है, रोटी पाड़ते हैं जाके, फिर उसके बाद बताते हैं कि क्या करना है। खाना शाना खा लिया माशाल्लाह, मज़े का था सब कुछ। अब मैं बच्चों को लेके जा रहा हूँ फायरवर्क्स लेने के लिए, शुरलियाँ पटाखे वो लेते हैं अभी वहाँ से। ये यू सिट इन द मिडल, डोंट वरी अबाउट इट, इट्स जस्ट बेल इन द चर्च। चर्च दियाँ घंटियाँ बज गई भाजी, असी आ गए हैं फायरवर्क लैंड, शुरलियाँ पटाखे। फायरवर्क देखते हैं जी कौन कौन सा है। There is the fireworks. I want this one. Which one? This one. That one, okay. And we've got there any two for £12, £7 each. Mix and match, we can get it. What about them? Star bomb rockets, 9 in a pack, and it's £13. Out of this stock. one. Yeah. This one. To buy me, okay. Any two. What is this? It's low noisy rockets. No, not this. I meant like. Them one, multi shots. What does? I meant this one. No, I don't want that one. I want this one. This one? Yeah.
Okay, that's it then. I think it's more than enough. How many you've got there? So how much you've got there here? How you doing, mate? You okay? Yeah, not bad. What can I get you? I'm gonna get the points only, right? You'll get the points, so then you'll get like a voucher. And then £32. £2. £32. easier. So Thank three you very sparklers and a couple fireworks. Cheers, mate. Thank you. Put it here. You grab that one. Let's go. Kirat, let's go, मेरा बेटा. Yeah. $5 ले लिए बच्चों के लिए. जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि हमारा किसी त्यौहार के साथ कोई लेना देना नहीं है. ये सिर्फ और सिर्फ खालिस्तन बच्चों की खुशी के लिए, क्योंकि हम जब छोटे होते थे हमें भी बहुत मज़ा आता था ये पटाखे वगैरह देखने का. तो ऑब्वियसली आजकल के दिनों में पटाखे वगैरह चलाने में कोई पाबंदी नहीं है. हम चला सकते हैं जब मर्ज़ी चाहें, रॉकेट्स वगैरह छोड़ सकते हैं. तो इसलिए हमने सोचा अपने बच्चों के लिए शुरलियाँ पटाखे लेकर आते हैं. बच्चे एंजॉय करेंगे, उनकी एक मेमोरी बनेगी और हमारे लिए बस यही कुछ है. बच्चे अपनी मेमोरीज बनाए हमारे साथ, पेरेंट्स के साथ. Let's go, guys. Do it. I'll do it. ये थी जी बच्चों की शबरात. बच्चों की गोरों की शबरात. ये बस बच्चों को एंजॉय करवाना था, वो हो गया. बड़ा मज़ा आया. सब कुछ ख़त्म. अब उसको चीज़ों को सफाई करके तो बिन में भी फेंक दिया.